हाइड्रो पावर स्टेशन अगर नाम सुनते हो आप तो सबसे पहले माइंड में क्या आता है? तो इफ यू आर फ्रॉम महाराष्ट्र तो हमें सबसे पहले याद आता है कोयना, राइट? कोयना, यस संतोष, राइट। सो कोयना हाइड्रो पावर प्लांट, ओके। आफ्टर दैट, इसके बाद जो हमें याद आता है वो अगर आप मुंबई पुणे हाईवे से अगर ड्राइव करके जा रहे हो, ओल्ड हाईवे से, तो बड़े बड़े पाइपलाइंस आपको दिखेंगे, उनके बारे में आप सोच सकते हो। देन इफ यू टॉक अबाउट द हाइड्रो पावर स्टेशन, वी ऑल्सो कम टू नो अबाउट दैट इट इज रिलेटेड विथ सम वॉटर एनर्जी। सो लेट मी टेल यू फ्रेंकली, वॉटर इज जस्ट अ मीडियम। आर यू विथ मी? जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स। Water is just a medium, but the real energy conversion which happens is a potential energy. What is the word? Potential energy. So potential energy is being stored in the form of, or we can say them as a medium of water on the high area or high level area, and then that water is basically taken down so that it will create a head, water head. We can call it as an arrangement to convert a potential energy into a kinetic energy, and we required some devices to do that. And the very famous device which is useful is called as a turbine. So how many of you have heard this word before, turbine? And if you have heard the turbine, what type of turbine you have heard? Maybe you have heard, just type it in the chat box your answers. Yes, you have heard of gas turbine, impulse turbine, Francis turbine, steam turbine, Kaplan turbine, right? Then these all types of turbines are basically converting the energy from potential energy into the kinetic energy and mechanical energy, and then it is converted into electrical energy by use of our generator. So now we can call it that turbine is a prime mover, like we have seen in thermal power plant. Steam turbine is a prime mover, and here this hydro turbine, where impulse turbine and reaction turbine plays an important role. Okay, so we'll start with the today's topic. So I hope you all are ready and seems interested in this topic. So just type interested in the chat box if you are feeling interesting related this topic today. It's hydro power station, its working, its advantage, disadvantages, how to select site, okay, what exactly the layout, how the system works, what are the different components, right? Yes, most of the students are interested. Yes, perfect. Yes, so I can understand from your chat box that you are there attending properly. Okay, so let's start with the advantages of hydroelectric power station. Like, before going to the hydro power station, we just compare it with the other power station. Say for example, a thermal power station. What happened in a thermal power station when we talk about starting of a power plant and the plant is providing the electricity? Ye process mein thermal power plant is requiring almost 8 to 10 hours to start its initial, what we can say, initial power generation. Whereas in hydro power station, you can immediately start the production. That is the first advantage you can say. Second advantage, you can compare it with the cost of a fuel. So अभी हमारे hydro power station में कोई cost involved नहीं है, because कोई fuel burn नहीं होता है. Only thing is that water we require, and that water is with the help of the rain and the water cycle in the nature, it is automatically acquire the potential energy and get stored and the at the top of the mountain. Okay, so height pe jaake water apne aap kya ho raha hai, store ho raha hai. So there is no any fuel cost, or cost of generation is very less in the hydropower plant. Then if we talk about the charges related with the power plant operation and running. So second point you can write down, that is a less or very small running charges. Okay, it's freely available. Now there is no any burning process. Do you think there is any burning process in the hydro power station? No. So if there is no burning process, there is no any chance of having a smoke or a fume, right? So it is a very neat and clean type of power station. Then if we talk about the, yeah, definitely Santosh, yes, ash is also not there because of the no burning process, right? So ash bhi nahi hai aur coal bhi nahi hai, koi dusra fuel bhi nahi hai.
सो इट्स कंस्ट्रक्शन इज सिंपल इफ वी कंपेयर इट, बिकॉज क्या करना है आपको, एक डैम कंस्ट्रक्ट करना है, पाइप्स जो है वो नीचे तक लेके आना है और वहां पे टर्बाइन और वाटर के साथ उसको क्या करना है, इम्पेज करना है। तो यहाँ तक तो काफी आसान है समझना, आगे बढ़ते हैं। When we talk about this hydropower station, it requires a very less maintenance. Why less maintenance? Because you have the water tubes or water stacks, उसको क्या कहते हैं हम देखेंगे आगे, और उसको किस तरह से maintain करते हैं वो भी देखेंगे। But except for leakage and prevention of corrosion, you just note it down ना, जो जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो फिर भी आज मैं आपको दिख नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मेरा कैमरा का थोड़ा इशू हो गया है, बट यू कैन ऑब्जर्व इट, यू कैन हियर इट एंड नोट इट डाउन सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट प्रॉपरली। सो हमारे पास जो इक्विपमेंट्स है उनका दो तरीके का मेंटेनेंस हमें करना रहता है। एक होता है लीकेज से रिलेटेड, अगर हम हाइड्रो पावर स्टेशन का सिस्टम समझते हैं अभी थोड़ी देर में, और दूसरा जो होता है वो करोजन प्रोटेक्शन, मतलब उसको आप कोटिंग जो है वो प्रोवाइड करते हैं। तो इस तरह से दो जो है वो आपके मेंटेनेंस कैटेगरी में आते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस, मैकेनिकल मेंटेनेंस, इंस्ट्रूमेंटेशन मेंटेनेंस, ये सारी चीजें जो है वो कॉमन है। ओके, आफ्टर दैट स्टार्टिंग टाइम इज वेरी लेस, हमने देखा 10 मिनट्स में शुरू होता है। इट हैज अ वेरी लॉन्ग लाइफ, अगर हम बात करेंगे भीरा, भीवपुरी, खोपोली, ये वो प्लांट्स है जो टाटा पावर या फिर टाटा के कंपनीज ने उस समय पे क्या बोलते हैं उसे इंस्टॉल किया था, और अभी भी चालू है, 100 इयर्स के बाद भी वो चालू है, 110 इयर्स के बाद बेसिकली। सो 1906 में शायद वो कंस्ट्रक्ट किए थे प्लांट्स। एंड देन एक और बात है जो शायद हमारे इंडिया में ऐसा पता नहीं क्यों होता है या क्यों हो गया पिछले कुछ सालों में, जैसे कि आपने अभी देखा एयर इंडिया वॉज ऑल्सो विथ टाटा, सो कोयना का जो प्रोजेक्ट है दैट वॉज ऑल्सो अर्लियर डिजाइंड एंड डेवलप्ड बाय द टाटा पावर, ये टाटा उस समय पे टाटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक कंपनी था, बट आफ्टर दैट गवर्नमेंट हैज अलॉटेड दैट प्रोजेक्ट टू सम अदर गवर्नमेंटल बॉडी और समथिंग। सो ये सारा हिस्ट्री कभी कभी ऐसा लगता है कि व्हाई इट इज हैपनिंग, ओके इट्स डेफिनेटली आउट ऑफ द ट्रैक, बट यू कैन अंडरस्टैंड इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कोयना का अगर हम देखेंगे, सो इट्स मोर देन ऑलमोस्ट 4000 मेगावाट का कैपेसिटी है उसका एक्चुअल कैपेसिटी, एंड उसमें से जितना एक्वायर कर पाए उतना अभी वर्किंग में होता है। देन वी कैन से दैट एडिशनल कैपेसिटी से हम उसे फ्लड कंट्रोल, मतलब इलेक्ट्रिसिटी तो जनरेट करता ही है बट बिकॉज ऑफ द डैम इट हेल्प्स इन द इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल। फ्लड कंट्रोल क्यों होगा, बिकॉज यू हैव अ डैम, जितना भी एक्सेस वाटर है वो वहां पे पहले ही स्टोर किया जाता है। इसके बावजूद भी कभी कभी फ्लड आता है, इसका मतलब ये है कि डैम ने अपना काम जो है वो पूरा किया था, कोशिश पूरी की थी, बट सोर्स ऑफ वाटर वाज सो हाई, जहां से इनकमिंग ये सोर्स आ रहा है वो इतना ज्यादा था कि वो डैम की कैपेसिटी के बाहर हो गया और वो फिर फ्लड लाइन के भी हमारे बाहर आ गया। तो इसे हम क्या कहते हैं, इट्स लाइक इट्स हैपन ओनली इन ऐसे 10-15 साल में या 20-100 साल में ऐसे एक बार होता है, बट मोस्ट ऑफ द टाइम द डैम इज बेसिकली कंट्रोलिंग द फ्लड। ओके, सो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एडवांटेजेस, आप ये सब लिख रहे हो मेरे ख्याल से, राइट? सो इफ यू टॉक अबाउट द इंस्टॉलेशन ऑफ हाइड्रो पावर प्लांट, वी रिक्वायर्ड स्किल्ड मैन पावर यू कैन से, ओके, बट वंस द प्लांट इज इंस्टॉल्ड देर इज नो एज सच नीड ऑफ अ स्किल्ड मैन पावर इन दैट एस्पेक्ट। इफ यू गो विद द पावर प्लांट विच इज हैविंग से फॉर एग्जाम्पल 150 मेगावाट कैपेसिटी और 100 मेगावाट कैपेसिटी प्लांट, यू कैन सी दैट दिस प्लांट्स आर फर्स्ट ऑफ ऑल नीडेड टू बी डिजाइंड, आर यू विथ मी? सो वेन दे आर सपोज टू बी डिजाइंड you required a very high level of intelligence and the experience of the people. But if you are just told to just check with the monitoring parameters, you just check with the pressures at different levels, you check the water level, you check the position of wall, you check the position or temperature of a generator. So this kind of work is not considered that much skilled work. Okay, are you getting my point? Just type yes in the chat box. Perfect. So now, if we talk about this particular hydropower station, these are the advantages. But most of the people may look at the negative side of the power, this power plant. And kya hai wo negative side? Wo dekhte hai. These are the
डिसएडवांटेजेस ऑफ हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल, हिली एरिया में होता है तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जो है इनिशियल लेवल पे वो काफी हाई रहती है, बिकॉज ट्रांसपोर्टेशन, लैक ऑफ मैन पावर। हिली एरियाज मतलब एल्टीट्यूड सोचिए आप कितना रहेगा। एक दिन आपके बिल्डिंग का लिफ्ट बंद हो गया और आपको सिक्स फ्लोर या फिफ्थ फ्लोर पे चलना पड़ा, तो आपको पता चलेगा कि लिफ्ट का अहमियत क्या है, बराबर। तो उसी प्रकार से अगर वो डैम इतना ऊपर हमें कंस्ट्रक्ट करना है तो डैम को कंस्ट्रक्ट करने वाला, लगने वाला जितना भी सीमेंट है, रेती है, जो जो मटेरियल है, वो सारा हमें ग्राउंड लेवल से ऊपर लेके जाना पड़ेगा, आर यू विद मी। और ये लेके जाने के लिए वी रिक्वायर्ड अ लॉट्स ऑफ रिसोर्सेज, एंड दोज रिसोर्सेज आर क्वाइट अ कॉस्टली। एंड देन द हाइड्रो पावर स्टेशन, दो यू कैन सी देयर इज नो रनिंग कॉस्ट और वेरी मिनिमम रनिंग कॉस्ट, इट हैज अ वेरी हाईली कैपिटल इंटेंसिव कॉस्ट ड्यूरिंग द इंस्टॉलेशन। ओके, तो ये आपको समझ में आया कि इंस्टॉल करते वक्त बहुत खर्चा होने वाला है, और जब ये खर्चा करोगे आप, ये कंस्ट्रक्ट करोगे विदाउट एनी डिफेक्ट, ऐसा नहीं कि 19-20 खर्चा किया, प्रॉपर तरीके से खर्चा किया तो ही वो 100 साल जो प्लांट है आपका वो चलेगा और आपको पैसा देता रहेगा। ओके, सो दिस इज अ वेरी फर्स्ट डिसएडवांटेज दैट ड्यू टू द कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम इन द हिली एरियाज वी आर इनकर्डिंग अ higher capital cost. Then second one which most of the people can think negatively about it, that is the availability of water. Do you think that water is always available 24/7 with the rain? Just type yes or no in the chat box. क्या आपको लगता है कि rain जो है, rain water जो है, वो 24/7 हमें मिलता है? Definitely the answer is no, because we have a season. जिस season में rain होता है. Now we don't know whether that rain is sufficient or not, whether that rain will help us to for a complete 1 year to provide electricity, we don't know. Then we must think that this particular generation of electricity is basically a dependent, totally depend on the availability of water. Now availability of water depends on two factors. One is that season which we have just now discussed, kitne mahine rain hoga, ye ek factor hai. Second, ye dam ka कैचमेंट एरिया कितना है, व्हाट इज द वर्ड कैचमेंट एरिया, आपके नोटबुक में लिख लीजिए ये वर्ड और फिर बाद में जाके गूगल पे सर्च कीजिए कि ये क्या होता है, कैचमेंट एरिया का मतलब क्या है। मैं समझा रहा हूँ वैसे, बट फिर आप भी थोड़ा उसके ऊपर सर्च कीजिए। ये डैम को जुड़ने वाला जो जो रिवर या फिर जो जो वाटर बॉडी है वो कितने एरिया में गिरा हुआ रेन को कलेक्ट कर सकता है, उसको बोलते हैं कैचमेंट एरिया। सो नाउ इफ आई आस्क यू अ क्वेश्चन, ये जो कैचमेंट एरिया है किसी डैम का वो ज्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए, टाइप योर आंसर इन द चैट बॉक्स। यस, आंसर विल बी मोर और लेस, ये दो ऑप्शन है आपके पास। मोर का मतलब है कैचमेंट एरिया शुड बी मोर, लेस का मतलब है कैचमेंट एरिया शुड बी लेस। अच्छा, तो लेस वाले कितने लोग है? कौन है ये लेस वाला? भावेश, भावेश ने पहले मोर बोला फिर लेस बोला, ऐसा किया क्या? भावेश जस्ट अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल मी व्हाई लेस। सर पानी जल्दी खत्म हो जाएगा। हां पानी, हां जल्दी खत्म हो जाएगा, मतलब कैसे? नदी से पानी बहकर आएगा वो ज्यादा, मतलब अरे आपने लिखा ना लेस लिखा ना आपने। यस सर, तो लेस क्यों होना चाहिए? ओके, मैं दोनों आपको समझाता हूँ। सी, इफ द कैचमेंट एरिया इज मोर, व्हाट विल हैपन, दैट वो सिर्फ डैम के सराउंडिंग एरिया का भी वाटर तो ले ही लेगा, डैम के क्या बोल सकते हैं हम, स्क्वायर किलोमीटर्स एरिया जो रहेगा उतना तो वाटर वो एक्यूमुलेट करेगा ही, बट इसके अलावा वो और भी आजू बाजू के एरिया से पानी इकट्ठा करेगा। तो जैसे अभी हम सोचते हैं कि वाटर का अवेलेबिलिटी तो बढ़ गया, बट अगर वाटर का अवेलेबिलिटी हमारे कैपेसिटी से ज्यादा बढ़ गया तो हमें उतना वाटर डिस्चार्ज करना पड़ता है आफ्टर दैट कैपेसिटी इज बीइंग फुलफिल्ड। और पानी का सोर्स अगर ज्यादा आता है तो हमारे डैम का वो कैपेसिटी ओवरफ्लो होने की वजह से इट मे लीड टू फ्लड और अनकंट्रोल्ड वाटर बिहेवियर इन द डाउन टेल एरिया या टेल एरिया। ये समझ में आया आपको? ओके, नेक्स्ट वी विल सी नेक्स्ट डिसएडवांटेज दैट वी कैनॉट इंस्टॉल द हाइड्रो पावर स्टेशन इन अवर सोमैया कैंपस। व्हाई? बिकॉज वी डोंट हैव हाई और वी कैन से हिली एरिया देयर, राइट? हिली एरिया नहीं है, हाई पोटेंशियल नहीं है उसका, हाइट नहीं है,
इधर अपना मुंबई में, हमें उसको कोयना के जगह पे या भीरा अभीपुरी इसके जगह पे ही इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा. सो आवर कंज्यूमर इज इन बॉम्बे एंड वी आर जनरेटिंग द पावर इन where in the longer distance. So the higher transmission cost is one of the disadvantage for hydropower station. Okay. So I hope यहाँ तक सभी को clear हो गया advantages and disadvantages आपने लिखे भी होंगे. Okay. So आगे बढ़ते हैं next point की तरफ. Just let me know you all are ready. Just type ready in the chat box. Next point है हमारा where to install this plant. Okay, so give a heading site selection criteria for hydropower. आपको एक इमेज में दिखाता हूं सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस एंड द जो उसका क्या बोलते हैं हम कितना उसका सिग्निफिकेंस है वो आपको पता चलेगा. तो इतना बड़ा डैम आपको कंस्ट्रक्ट करना होता है उसके पीछे बहुत सारे स्क्वायर किलोमीटर्स एरिया को हमें वाटर कैचमेंट एरिया को यूज करना होता है. सो अभी हम देखते हैं कि ये किस कहां पे इंस्टॉल करेंगे. ओके, साइट सिलेक्शन क्राइटेरिया देखते हैं. सो मेक श्योर यू नोट डाउन इन योर नोटबुक दिस ऑल पॉइंट्स. फर्स्ट वन इज अवेलेबल वाटर, कितना अवेलेबल वाटर है, रेन से कितना पानी हमारे डैम में आ रहा है. ओके, दैट इज अ वेरी फर्स्ट पॉइंट. तो इसका सोर्स क्या है, रेनफॉल डेटा हमें चाहिए लास्ट हंड्रेड्स ऑफ इयर्स का, जिसकी वजह से हम पता कर सकेंगे कि यहाँ पे पानी जो है वाटर अवेलेबिलिटी कैसे है. दैट इज द फर्स्ट पॉइंट. सेकंड, वी शुड आल्सो नो वेदर देयर इज एनी ड्रॉट, यहाँ पे कभी भूख क्या बोलते हैं उसको, जो पानी नहीं आता है उसको क्या बोलते हैं, ऐसा सीजन आता है ना जिसमें रेनफॉल ही नहीं होता है, दुष्काल. यस, मराठी में उसको दुष्काल बोलते हैं. बराबर, तो दुष्काल वाला टाइम कितना था इसके इस जगह पे, ये देखना सबसे पहले जरूरी है. उसके बाद सेकंड है वाटर स्टोरेज कैपेसिटी, वहां पे जो मिट्टी है, वहां पे जो सॉइल है, वेदर दैट सॉइल हैज अ कैपेसिटी टू होल्ड अ वाटर और द वाटर इज बींग परकोलेटेड. परकोलेटेड का मतलब क्या है, वाटर जो है जैसे रेत होती है ना, रेत में से पानी जा रहा है समझो, रेत आपने हाथ में रखा और ऊपर से पानी डाला, व्हाट विल हैपन, द वाटर विल रीच टू योर हैंड बिकॉज दैट सैंड इज नॉट होल्डिंग दैट वाटर, इट इज जस्ट अलाउइंग टू गो एंड पास, एंड बिकॉज ऑफ विच देर इज अ लिमिटेड कैपेसिटी ऑफ अ वाटर होल्डिंग इन द सैंड. तो वो सॉइल का, वो जगह का वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कितना है, वाटर स्टोरेज कैपेसिटी कितना है, ये जानना हमारे लिए बहुत बहुत जरूरी है. देन नेक्स्ट वन इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, वाटर हेड. वाटर हेड क्या होता है कि जो वाटर स्टोर होता है, जिसकी पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है, वो कितने हाइट पे स्टोर होता है. अच्छा, हाइट पे मतलब फ्रॉम द मीन सी लेवल, MSL. अगर आप रेलवे से ट्रेवल करते हैं तो आपने हर एक स्टेशन पे लिखा होगा कि समथिंग मीटर्स अबाउ MSL, ऐसा कुछ तो लिखा दिखेगा आपको. कितने लोगों ने देखा है, जस्ट टाइप MSL इन द चैट बॉक्स. MSL स्टैंड्स फॉर मीन सी लेवल, और मीन सी लेवल से ऊपर कितना हमारा जो पावर प्लांट है वो हम कंस्ट्रक्ट करने वाले हैं, या हमारा डैम जो है बेसिकली वो कंस्ट्रक्ट करने वाले हैं, इससे हमें पता चलता है कि हमारे डैम का जो कैपेसिटी है, डैम का जो इफिशियंसी है, वो कैसे रहने वाला है. ओके, परफेक्ट परफेक्ट. हाँ बराबर, संतोष समुद्र सपाटी पासूनची उंची. बरोबर, पुढे बघूया. हेड ऑफ द वॉटर जेवढं जास्त असेल तेवढं आपल्याला चांगलं. ओके, नेक्स्ट इज अगेन व्हेरी इम्पॉर्टंट, दॅट इज ऍक्सेसिबिलिटी ऑफ द साईट, ऍक्सेसिबिलिटी इन टर्म्स ऑफ द रोड ट्रान्सपोर्ट, इन द एअर ट्रान्सपोर्ट, और फ्रॉम द स्टीपनेस. स्टीपनेस मतलब क्या, जैसे मैंने कुछ महीने पहले कलसुबाई जो है ये ट्रैक पे मैं गया था, जैसे ऊपर पहुंचा इट वॉज अराउंड 6 या उतार, संदीप राइट, उतार किती गया है. सो कलसुबाई पे जो गया था मैं, तो वहां पे काफी लंबा था बिकॉज इट वॉज द हाइएस्ट पीक इन द महाराष्ट्र, और वहां पे जाते जाते इट वॉज लाइक वेरी हॉरिबल कंडीशन फॉर दैट 6 hours ऑफ वॉकिंग, बेसिकली क्लाइंबिंग यू कैन से ट्रेकिंग. तो एक वहां पे पता चला, अगर वहां पे आपको डैम कंस्ट्रक्ट करना है जिसके खुद में मतलब एक थाउजेंड्स एंड लैक्स ऑफ क्यूसेक मीटर्स का
वाटर वहां पे रहने वाला है, तो उसका स्ट्रेंथ कितना ज्यादा होगा, स्ट्रेंथ ज्यादा होगा उतना मटेरियल को हमें ऊपर लेके जाना है. सो लेट्स सी वेदर दैट साइट इज इजीली एक्सेसिबल, वेदर दैट साइट हैज अ प्रॉपर यू नो वी कैन से कॉस्ट, नॉट कॉस्ट, यस डेफिनेटली एक्सेसिबिलिटी में कॉस्ट भी आएगा, कॉस्ट एंड व्हाट टाइप ऑफ लैंड इट इज, ये सारी चीजें उसमें इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट डिस्टेंस फ्रॉम द लोड सेंटर, डिस्टेंस फ्रॉम द लोड सेंटर, लोड सेंटर से कितना दूर है हमारा प्लांट, ताकि हमें कितना ट्रांसमिशन टावर्स वगैरह इंस्टॉल करना है, ये सारी चीजें उसमें पता चलेंगी. एंड द लास्ट वन इज टाइप ऑफ लैंड ऑफ साइट, किस तरह का लैंड वहां पे सॉइल को पजेस करता है, वेदर दैट सॉइल हैज अ बेयरिंग कैपेसिटी. तो आपने कभी वो भी सुना होगा कि जो अभी तो आरसीसी कंस्ट्रक्शन में घर होते हैं, बट गांव में अभी भी शायद कुछ घर ऐसे होते हैं, उसको बोलते हैं लोड बेयरिंग घर, ऐसा कुछ सुना है कि आपने, लोड बेयरिंग हाउसेस ऐसा रहता है. तो उनका क्या है, उसमें आरसीसी स्ट्रक्चर नहीं होता है, इट हैज ओनली द वॉल्स और जो भी उसका फाउंडेशन है, और पूरा जो आपका लैंड है वो लैंड के ऊपर सरफेस पे वो उसका जो भी लोड रहेगा वो सारा उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर देता है. ओके, सो सिमिलर काइंड ऑफ अगर स्ट्रक्चर आप वहां पे हिली एरिया में बना रहे हो, तो अगर आप मीन सी लेवल पे या समुद्र सपाटी के ऊपर अगर 1 किलो का कोई मटेरियल है, तो वो ऊपर जाते जाते उसका पोटेंशियल एनर्जी इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि वो 1 किलो का मटेरियल वहां पे जाके पूरा प्रेशर जो लगाता है वो काफी ज्यादा होता है बिकॉज ऑफ इट्स हाइट. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट. सो हमें ये देखना है कि वो जो वहां पे सॉइल है, वहां पे जो लैंड है, whether that land is capable of handling that much of load, whether that we can say that land is having that load bearing capacity. Okay, perfect, perfect. So now we'll see how this hydroelectric power plant is basically working. तो इसका schematic जो diagram है वो हम लोग अभी देखते हैं. So this is the schematic diagram of hydroelectric power station where we have just understand this layout. जैसे कि अभी we have seen like in past discussion that we required a availability of continuous water, penstock बोलते हैं उसको, जो बड़े बड़े pipes हम देखते हैं ना, those pipes are called as a penstock. Penstock are basically carrying the water from the dam to the turbine inlet. Turbine भी ये थोड़ा अलग तरीके का दिखाया है, कैसे वो अलग है वो मैं बताता हूँ आपको. Generator जो है उसका shaft अगर आप देखेंगे तो वो किस तरह का है जरा मुझे कमेंट्स में बताइए. जो शाफ्ट है आपके जनरेटर का, दैट शाफ्ट इज नॉट हॉरिजॉन्टल, इट इज अ वर्टिकल शाफ्ट. वर्टिकल है, समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोलना चाहता हूँ, आप क्या समझ रहे हैं. तो शाफ्ट इज वर्टिकल एंड योर हाइड्रो पावर स्टेशन में जो जनरेटर यूज होता है उसका अगर आप देखेंगे तो उसका जो डायमीटर है, द डायमीटर इज वेरी स्मॉल, सॉरी नॉट डायमीटर, एक्सियल लेंथ इज स्मॉल एंड डायमीटर इज big. Okay, diameter is big and axial length is small. मतलब अगर हमने उसको vertical shaft पे देख रहे हैं आप, तो आप देखिए वो green portion जो है, मैं आपको यहाँ पे mouse pointer लेके दिखाता हूँ. I don't know whether it is visible to you or not. तो ये जो green वाला जो portion है, that is your, this part is your we can say the rotor of a generator. तो जो rotor of a generator है उसका diameter जो है वो लंबा होता है, ज्यादा होता है, और जो उसका axial length है वो कम होता है. Okay, तो this is a special feature of your generator used in hydro power station. इसके अलावा भी बहुत सारे है, वो भी हम देखेंगे हमारे आगे लेक्चर में. आगे देखते हैं कि इसका लेआउट किस तरह से होता है, स्कीमेटिक डायग्राम किस तरह से हम देखते हैं इसका. When the source of water is available in a natural way like lake or reservoir at a higher elevation, or we can say that we can have a artificial reservoir that can be constructed by the dam. We are constructing a dam near the river. The river is at higher elevation, ऊंचाई पे है river, वहाँ पे dam construct किया, dam के through water accumulate किया, and then as you see in the diagram, the dam is being constructed and it is taking the water to the ground level. Though it is shown very what you can say, very small here, but we can say that penstock is a very large pipelines which is carrying the water from the high elevation to the low elevation. Then we see that the water surface in the storage reservoir is like a headrest level. यहाँ पे आपने head pond जहाँ पे दिख रहा है आपको, उसके ऊपर जो water level दिख रही है, that is called as a headrest.
headrest level, or we can say the water head. Now this is measured with respect to the MSL. Okay, then this water is from the intake or head point. You can take that water through the penstock, or sometimes there are canals also. Okay, there are sometimes canals, and penstocks is a closed one, canal is a open one. तो आप अगर किधर मुल्शी डैम पता है आपको, मुल्शी डैम के यहाँ पे आपको गलती से भी किधर कैनल में वगैरह ये नहीं होना है, एंटर नहीं होना है. दिस सेफ्टी शुड बी टेकन वेरी थरोली, क्योंकि वहां पे ना ओपन कैनल सिस्टम है, और वहां पे अगर कोई आदमी गया तो सीधा वो जनरेटर में कट के ही, मतलब टर्बाइन में कट के ही वापस नीचे जाएगा, बिकॉज दैट ओपन कैनल is very much dangerous. Okay, some areas we have it, sometimes we have penstock. Now if we talk about this method, abhi jaise maine aapko bataya, there is a open canal and there is a penstock. Aap kya prefer karenge, what will you prefer? Just type it in the chat box. Aap penstock prefer karenge ya open canal prefer karenge? Okay, so if we are selecting penstock, there should be some disadvantage of open canal system, right? Yes. So what are those disadvantages? Type it in the chat box. Open canal system के ऐसे क्या disadvantages हैं जिसकी वजह से आप penstock select कर रहे हो? Though penstock is very much costly affair. Open canal में क्या क्या problem है ये बताओ मुझे जरा. Open canal system के problems बताना है. सबसे पहला problem है open canal system का, नहीं force वगैरह सब मिलता है, वो कोई problem नहीं. आपको ऐसा लग रहा है कि पाइप में डाला पानी तो ही फोर्स आता है, ऐसा नहीं है, वो हाइट की वजह से फोर्स आता है. ओके, हाँ एक्सीडेंट, यस अनिल कुमार, एक्सीडेंट हो सकता है, मतलब इट इज नॉट अ सेफ, या सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से रिस्की है. सेकंड डिसएडवांटेज क्या है ओपन कैनल का, उसमें इवेपोरेशन होता है. डू यू ऑल एग्री विद मी, इवेपोरेशन ऑफ द वॉटर व्हाइल जर्नी फ्रॉम द हेडरेस्ट टू द टेलरेस्ट. देन ऑल्सो अनदर डिसएडवांटेज इज दैट इट मे लीड टू द सीपेज, वॉटर सीपेज टू द क्या बोलते हैं, जो जमीन है नीचे का उसमें वाटर सीपेज हो सकता है. तो ये थोड़ा नुकसान वाला काम है लॉन्ग रन में. और अगर हम बात करेंगे हमारे शॉर्ट टर्म की, तो उसमें अगर खर्चा हो भी रहा है तो भी वी कैन हैव द या स्टोन एंड इम्प्यूरिटी एडेड इन द वाटर विच कैन डैमेज द टर्बाइन ब्लेड. वेरी राइट संदीप, बट यस देर इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्टर मैकेनिज्म इज देयर, बट though that filter mechanism is there, that filter gets choked and sometimes this kind of condition happen. It's very very important to understand. Yes, sometimes some people do suicide in the dam and that body is also sometime coming to the turbine and all. If it is not coming, then it is in the trash rack. Usko trash rack bolte hai, trash waste bolte hai, wahan pe wo body aake collect hota hai. Okay, anyways, we are again going off the track, going ahead. So next one is that when water from the storage reservoir is carried to the penstock and canals to the powerhouse, जैसे अभी यहाँ पे penstock का हम दिख रहे हैं. Penstocks are the pipe of large diameter, usually made up of steel or RCC, concrete से भी बनते हैं pipes वो. But only thing is that we have to handle the pressure from the storage reservoir to the turbine. Also in some installations like where there are small reservoirs. Okay, then we are using some another open canal system which is known as four bay, and these four bays are like adding a we can say a storage reservoir at the different heads of the penstock. Matlab penstock ek chalu ho gaya, wahan se fir jahan pe khatam hota hai wahan pe ek dusra chota sa reservoir banaya. Similar kind of structure is also having called as surge tank, wo bhi hum padhne wale hain. Now when plant is situated away from the storage reservoir, we can use the four bay, where four bay is like a water at the same height level, और उसके बाद penstock जो है वो शुरू होता है. Okay, आगे बढ़ते हैं. Water is then brought to the wall house. यहाँ पे turbine के पहले जो है water आता है, वहाँ पे wall होते हैं. Wall is nothing but your controlling water flow controlling device. तो दो वॉल हो सकते हैं, एक होता है जैसे हमने थर्मल पावर प्लांट में देखा था, वन इज योर व्हाट यू कैन से स्टॉप वॉल एंड अनदर इज कंट्रोल वॉल. वन इज कंट्रोलिंग द फ्लो एंड प्रेशर, अनदर इज डायरेक्टली स्टॉपिंग द फ्लो. बोथ वॉल्स आर इम्पोर्टेंट, एंड ऑल्सो वी हैव एन इमरजेंसी वॉल ऑल्सो. ओके, सो दिस इज द नेक्स्ट स्टेप आफ्टर द वॉल हाउस, देर इज अ टर्बाइन. सो टर्बाइन इज यूजिंग दैट हाइड्रो एनर्जी
converting into the rotational, and then again we can have some classification of turbines, okay, that we'll see later. But if we do sudden opening or closing of the wall, what is going to happen, that jitna bhi pani ka jo force hai, jo water ka force hai itna, wo sara force aapke penstock pe chal jayega. Aur jaise hi penstock pe itna sara force aa gaya, you can imagine that there will be an water hammering effect on the penstock. Aur jaise hi ye water hammering effect ho jayega, you will see that there is an bursting of penstock. Bursting of the penstock, which will lead to the another damage or accident. Okay, or accident ho sakta hai wahan pe because of the bursting of the penstock. Yahan tak sabko samajh mein aaya? Perfect. Aage badhte hain. Now, next point is that when we talk about the turbine, and now turbine is driving the generator, as we have already seen, that generator is vertical axis. It has large diameter. It has small axial length. And apart from that, it has more number of poles than comparing it with the generator used in a thermal power plant. Yes. So now write down these 6 to 7 points. And this is a homework point for you. You have to write down its working and functions of these components. One is called as a reservoir. We already seen that is dam. Reservoir is a large pool of water where we can have the water is being stored for a whole year. It's a reservoir. Then we have a dam. Dam is nothing but a barrier. Dam is not a reservoir. Okay. Reservoir is like where water is already there in the large quantity. And dam is the structure which is stopping that water to go away from our reservoir. Then is trash rack. Trash rack is like a filter kind of mechanism. Like you can see there the dotted line. Can you see the dotted line? It's kind of a trash rack where all the debris is, all the stones is being, you know, because of its density, wo niche jata hai. Usko trash rack bolte hai. Aap niche yahan pe dekh sakte hain. Penstock ke pehle thoda sa niche khadda jaisa banaya hai, right? Aur uske upar wo jali lagaya hai. To jali ghumte rehta hai. Aur jo bhi kachra hai wo niche chala jata hai. आगे बढ़ते हैं फोर बे. यस, वी हैव सीन द फोर बे. यहाँ पे आपका रिजर्वायर जो है उसका रेगुलर आपको करना है, उसका स्टोरेज और पेनस्टॉक के थ्रू हाइड्रो पावर स्टेशन जो आपका ग्राउंड लेवल पे वो काफी दूर है. वी हैव अनदर फोर बे वेयर द वाटर कैन बी जस्ट टेकन अवे फ्रॉम द लार्ज बॉडी ऑफ अ वाटर. ओके, बहुत ज्यादा बड़ा रिजर्वायर रहेगा तो फोर बे से हम अलग अलग यूनिट्स को वाटर सप्लाई दे सकते हैं. Okay, it's kind of a pond only, but at a high head. Then we have surge tank. Surge tank is generally an open conduit related with the penstock, where surge tank is a tank where we have the opening till the head. जहाँ पे हेड होता है ना, हेड हेडरेस होता है, वहां तक उसका ओपनिंग होता है. और ओपनिंग इसलिए होता है क्योंकि अगर पानी अगर गलती से रिटर्न आएगा तो हेडरेस के ऊपर से तो नहीं जाएगा. ओके, एंड दिस पर्टिकुलर surge tank is used to minimize the water hammering effect when we are closing or opening the wall. Okay, next one is penstock. Penstock ka matlab aapne abhi sunai hai, padhai hai, and it is carrying the water from the reservoir to the turbine. Then we have spillways. Yes, rainy season river flow exceeds the storage capacity, and then we have to discharge the water from the reservoir, and that is called as a spillways. So, हमने अभी जो एक डायग्राम देखा था जहाँ पे बहुत बड़ा डैम था और वो डैम से पानी गिर रहा था जो आपने देखा, that is nothing but called as a spillways. तो किसी किसी जगह पे वो डैम से जो पानी गिरता है that become attraction spot or a tourist spot, or sometimes that water is silently taken out and वहां से कैनल बना के छोड़ देते हैं. मतलब वो उधर से गिरने के बजाय कैनल से जाके बाईपास हो जाता है उसका. ओके, तो आई होप यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से है ये. आगे बढ़ते हैं. ओके, सो यू नाउ अंडरस्टूड द लेआउट ऑफ द हाइड्रो पावर स्टेशन. यस, सिग्निफिकेंस ऑफ डैम, ट्रैश रैक, स्पिलवेज, सर्च टैंक, पेनस्टॉक, हेडरेस्ट, टेलरेस्ट, ये सारी चीजें हमने अभी देखी. अभी क्लासिफिकेशन देखते हैं. वी आर एट 3.5 में है. क्लासिफिकेशन, गिव अ हेडिंग क्लासिफिकेशन ऑफ हाइड्रो पावर. नाउ
how we are going to classify it, that we have three criteria. What are those three criteria? Let's see. First of all, we can say that how much water is available. Okay. Yes, someone is chanting as per height. Yes. One, we can say availability of water flow. Second is as per height. And also we can consider it as per the load. So first category we can see as per height. जैसे संदीप ने बोला है, मैं आपके साथ share करता हूँ. वॉटर हेड उसको बोलेंगे, हाइट को हम साइंटिफिकली ऐसे बोलेंगे. लो हेड, मीडियम हेड एंड हाई हेड प्लांट. लो हेड मतलब यू हैव वेरी लेस हाइट पे होगा, मीडियम हेड थोड़ा ज्यादा होगा, हाई हेड मतलब सबसे ज्यादा होगा. उसके वैल्यूज भी है, वैल्यूज भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ. देन वी हैव सेकेंड टाइप इज अकॉर्डिंग टू द लोड, लोडिंग टाइप, नेचर ऑफ लोड के अकॉर्डिंग कैसे प्लांट्स है वो देखते हैं. फर्स्ट इज बेस लोड प्लांट. नो व्हाट डू यू मीन बाय बेस लोड प्लांट? इट इज अ दैट लोड ऑन द सिस्टम व्हिच इज 24/7 ऑन द सिस्टम. एंड इफ आवर प्लांट इज जनरेटिंग अ पावर टू डिलीवर द लोड टू दैट काइंड ऑफ यू नो 24/7 लोड, तो उस प्लांट को हम बोलेंगे इट इज अ बेस लोड प्लांट. आर यू विथ मी? इट मीन्स द प्लांट इज ऑलरेडी वर्किंग at its full capacity for the 24/7 time frame. मतलब 24 घंटा, हफ्ते के 7 दिन, महीने के 30 दिन, और क्या रहता है, साल के 12 महीने, वो वैसे ही चलता रहेगा. ओके, क्योंकि वो बेस लोड जो है वो सेटिस्फाई कर रहा है, बेस लोड जो है वो प्रोवाइड कर रहा है. नेक्स्ट इज पीक लोड. पीक लोड इज लाइक जस्ट ऑन, हमने उसको पावर प्लांट को चालू किया सिर्फ शाम के वक्त जहाँ पे लोड जो है वो बढ़ गया है, दैट इज कॉल्ड एज अ peak load plant. And then this power plant, hydro power plant, can also be used as a battery. कि हम क्या कर सकते हैं, when we have abundant energy, electricity, हम पानी को ऊपर headrest पे store करेंगे, और जब भी हमें electricity का जरूरत है तो हम वो electricity वो पानी से वापस generate करेंगे. तो इसको बोलते हैं pump storage unit. Okay, और pump storage plant. ये हो गया आपका एज पर द लोड टाइप. वाटर फ्लो के इधर फर्स्ट है रन ऑफ रिवर विदाउट पॉन्डेज. मतलब क्या, नदी दिख गया, डैम बना दिया, पावर प्लांट चालू, रन ऑफ रिवर प्लांट. रन ऑफ रिवर विद पॉन्डेज मतलब क्या, रिवर दिख गया, डैम बनाया, डैम के बाद रिजर्वर भी बनाया, पॉन्ड बनाया उसका, और फिर पॉन्ड से हमने हमारे टर्बाइन को पानी दिया. एंड द नेक्स्ट लास्ट वन इज रिजर्वायर पावर प्लांट. मतलब क्या, हमारे पास रिजर्वायर है, रिजर्वायर बनाया है काफी बड़ा, और फिर उसके बाद वहां से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाइड्रो पावर प्लांट्स. ओके, सो आई होप यहाँ तक सबको समझ में आया है. आगे बढ़ते हैं. या वी हैव स्पेशल टॉपिक. यस, क्लासिफिकेशन देखा हमने. क्लासिफिकेशन के बाद 3.6 है पंप स्टोरेज यूनिट. अभी पंप स्टोरेज यूनिट का खासियत क्या है, डायग्राम जो है वो बिल्कुल इसी तरह है, बट टर्बाइन जो है उसमें खासियत ये है कि वो पंप जैसा भी काम कर सकता है, और ये जो जनरेटर है उसकी ये खासियत है कि वो मोटर जैसा भी काम कर सकता है. डू यू एग्री विद मी? जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स. सो आपका जनरेटर ही पंप है, सॉरी जनरेटर ही मोटर है, और आपका पंप ही टर्बाइन है, या टर्बाइन ही आपका पंप है, मोटर ही जनरेटर है. मतलब इट्स इंटरचेंजेबल. इंटरचेंजेबल हो गया तो ये पंप स्टोरेज यूनिट इस तरह से काम करता है. नाइट टाइम में हमारे सिस्टम पे लोड काफी कम होता है, एंड बिकॉज ऑफ द लोअर लोड दैट इलेक्ट्रिसिटी एनी हाउ वी हैव टू जनरेट एंड कंज्यूम, एंड इफ इट इज नॉट बीइंग कंज्यूम्ड इट विल लीड टू द इफिशियंसी ऑफ अ प्लांट और अ सिस्टम, एंड बिकॉज ऑफ विच वी हैव this kind of mechanism where extra electricity can be utilized to pump the water. अच्छा, अभी आपके माइंड में आएगा सर ये दोनों एक साथ होता है क्या? तो नहीं, ये होता है as per batch. मतलब रात को that machine will act as a motor and pump set, and during the day or during the Diwali time it will act as a turbine and generator. यहाँ तक क्लियर हो गया सबको? Perfect, perfect. Now we will see the turbine. बहुत काम किया. Now this is the turbine, turbine blades. Now water is flowing in a radial direction. Now what do you mean by radial direction? Radius की दिशा से पानी आता है, और एक्सेल मतलब ये एक्सिस जो है, ये जो शाफ्ट जो है वो एक्सियल डायरेक्शन से पानी बाहर जाता है. सो इट्स कॉल्ड एज अ रेडियल इनलेट एक्सियल आउटलेट. ओके, दिस इज द वन ऑफ द टर्बाइन यूज्ड इन द
hydro power station where you can see the generator which has multiple poles, multi-pole generator rehta hai ye, and then it has smaller diameter and uska jo sorry smaller axial length, isko axial length bolte hai, and diameter jo hai wo bada rehta hai, sorry really sorry for that. Ye aisa hota hai confusion to aap exam ke time pe dhyan mein rakho, it has a bigger diameter and smaller axial length. Okay, axial length मतलब क्या, ये वाला diameter मतलब या ये point से लेके ये point तक, या orange to orange. Okay, so diameter बड़ा है generator का और जो axial length है वो छोटा है. Okay, ये vertical shaft पे होता है. Turbine के अलग अलग types है, मैं आपको बताता हूँ different types of turbine. If you just go to the another image, I will just share it with you. This is how a hydro power station look like. These all are the generators installed vertically, and it's very, you know, vibration jo hote hai wahan pe bahut zyada hote hai, aur it's very much serious. You can say it's very serious business, because agar kuch bhi hadsa hota hai then it will lead to a tremendous destruction. You can imagine the man is working on this turbine and see the giantness or very how much big it is. Do you feel it is giant, huge or big? Kya lagta hai aapko? It is only big, it is huge or it is giant, very काफी बड़ा, बहुत ज्यादा बड़ा है ये turbine, right? So you can imagine the amount of vibration it will create, the amount of jerk it will experience. Okay, और उसके लिए कितना सारा bearing वगैरह वो सारी चीजें लगेंगी, lubrication लगेगा. You can just imagine this so that you can understand how magnificent it is. Okay, perfect. आगे बढ़ते हैं. Small scale में अगर इसको दिखाना है तो आपके mind में भी ऐसा ही कुछ image रहता है turbine के बारे में जब आप सोचते हो, but जब real life में इसको देखते हैं, अच्छा ठीक है ये तो horizontal दिखाया गया है, okay, horizontal दिखाया गया है, ये horizontal रखा है, but actual time में इसको use करते हैं vertical shaft basis पे. Okay, there are different types of turbine, I will just show that to you. इसके लिए अलग से एक science है और वो science के according ये turbine design किए जाते हैं. Anyone has any interest in designing the turbine? I will give you some reference or give you some reference name of that company. Have you heard of name Triveni Turbines? Triveni Turbines एक company है जो काफी अच्छा market leader है बोल सकते हैं, या फिर इस particular field में जिसको अगर interest है उसमें turbine design करना या turbine को quality check करना. So there are variety of new things happening, or yes you can go for it. Anyways, again going back to the topic to be covered today. Yes, so general description of turbine use, मैं आपको turbine का एक list बताता हूँ. Impulse turbine, then reaction turbine, then we have Kaplan, Francis, bulb, different types of turbine. Okay, write down in your notebook. First one is a impulse turbine. वो turbine का नाम है Peltonville, जो अभी आप देख रहे हो यहाँ पे. Yes, ये जो turbine है it's a impulse turbine. Now what do you mean by impulse? So water जैसे ही impinge होगा आपके टर्बाइन पे तो इट विल क्रिएट वन फोर्स, एंड दैट फोर्स विल बी कॉल्ड एज अ इम्पल्स. एक बार वो उसके ब्लेड पे आ गया पानी, उसके बाद वो पानी वहां से निकल जाएगा, और निकलते वक्त उसने कुछ नहीं करना है. जब वो आएगा ना पानी तो वो घूमेगा, जैसे कि आपने देखा होगा, आपने शायद कभी किया होगा, यू हैव अ वाटर होज, आपके हाथ में पानी का पाइप है, और वो शायद आपने, आप लोग पार्ट टाइम वाले हैं ना तो आपको मैं थोड़ा और आपको समझेगा, ऐसा एग्जांपल एक देता हूँ, समझेगा मतलब यू आर एबल टू रिलेट दैट. ओके, डोंट टेक मी अदरवाइज. आपके कंपनी में कंप्रेस्ड एयर रहेगा, राइट? कंप्रेस्ड एयर है सब लोग के, किसी के कंपनी में रहेगा कंप्रेस्ड एयर पाइप आता है, पता है क्या आपको? कंप्रेसर से वो एक पाइप आता है जिससे आप लोग मतलब वहां पे क्लीनिंग वगैरह कर सकते हैं, या फिर वो प्रेशराइज एयर को यूज कर सकते हैं, राइट? तो दैट कंप्रेस्ड एयर का जो पाइप है वो अगर उसके सामने आपने कोई चीज रखा जो फ्री मूविंग चीज है, और उसके ऊपर आपने उसको हवा को क्या किया, ऐसा उसके ऊपर रखा, तो क्या होगा, वो चीज जो है वो आगे चला जाएगा. वो चीज कुछ भी हो सकता है, पेपर हो सकता है, आपका शूज हो सकता है, कुछ भी जो लाइट वेट है, और उसको वो हवा का प्रेशर से वो चीज आगे जाएगा.
इसका मतलब होता है इंपल्स। इंपल्स समझ में आया आपको? ओके। अभी दूसरा टाइप जो होता है ना, इंपल्स समझ में आया मतलब वो प्रेशराइज एयर उसके ऊपर गया और उसने उस चीज को डिसलोकेट किया, ओके? उसको बोलेंगे हम इंपल्स रिएक्शन, इंपल्स सॉरी नॉट इंपल्स रिएक्शन, इट्स अ इंपल्स एक्टिविटी। सेकेंड टाइप जो होता है टर्बाइन का, उसको बोलते हैं रिएक्शन टर्बाइन। क्या बोलते हैं? रिएक्शन टर्बाइन। अभी उसी पाइप को आपने हाथ से छोड़ दिया, छोड़ दिया मतलब आपके हाथ से वो फिसल गया। होता है ऐसा कभी कभी, तो जब भी ऐसा होगा तो आप ऑब्जर्व करेंगे कि वो पाइप अपने ही मस्ती में डांस करने लगता है, मतलब बिकॉज ऑफ दैट प्रेशराइज एयर दैट पाइप स्टार्ट्स डांसिंग, इधर जाएगा उधर जाएगा, एंड बिकॉज ऑफ दैट यू कैन सी द डिस्प्लेसमेंट और डिसलोकेशन ऑफ द सोर्स इटसेल्फ। जो सोर्स है उसका ही क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, उसका ही लोकेशन चेंज हो रहा है, तो उसको बोलते हैं रिएक्शन टर्बाइन। तो इसका एक अच्छा एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, ये समझना थोड़ा डिफिकल्ट है बट एनिमेशन से आपको शायद समझ में आएगा। ये आज बात करेंगे भाई इंपल्स टर्बाइन और ये, आज बात करेंगे इंपल्स टर्बाइन और ये। तो स्टेशनरी नोजल जो दिख रहा है आपको, उससे पानी आ रहा है यहाँ पे और वो पानी से ये आपका जो वाटर व्हील है वो घूम रहा है, ये हो गया इंपल्स। अभी रिएक्शन देखते हैं, रिएक्शन टर्बाइन। तो क्या होता है कि ये पानी जो है ये उस पाइप से आकर इस पाइप से नोजल से बाहर जा रहा है, तो रोटर क्या करेगा, रोटर लेफ्ट हैंड साइड में घूमेगा और पानी जो है वो अंदर की तरफ आएगा। ये समझ में आया एवरीवन? इसका एक ग्राफिक देखता था, सर सर याच्यासाठी सर एक बेस्ट एक्झाम्पल आहे सर, ते सर दिवाळीची सर चक्री आपण लावतो ना सर, रिएक्शन वरच चालतो ना सर, बरोबर ना सर? बरोबर। क्लॅप फॉर हिम फॉर निलेश ना? हो सर। गुड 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 ऑब्झर्वेशन। सो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ टर्बाइन, वन इज इम्पल्स एंड दूसरा रिएक्शन। तो इम्पल्स में फर्स्ट हमने देखा पेल्टन व्हील, और रिएक्शन में जो है वो है आपके टाइप्स है फ्रांसिस टर्बाइन, कैप्लान टर्बाइन एंड प्रोपेलर टाइप टर्बाइन। ओके, दीज आर द टाइप्स ऑफ टर्बाइन। इसके ऊपर आपको इसका इमेज जो है वो ड्रॉ करना है, यू हैव टू सर्च इट ऑन द गूगल एंड देन यू आर गोइंग टू राइट डाउन इट्स होमवर्क। ओके, तो भी आज मेरा तो कैमरा चालू नहीं है, आप लोग अपना अपना कैमरा चालू करो। एवरी वन आई वॉन्ट टू सी योर फेसिस। सब लोग वर्क फ्रॉम होम ही कर रहे हैं क्या, स्टडी फ्रॉम होम, कोई जॉब पे वगैरह है ऐसा नहीं है ना कोई? है रविंद्र किधर बैठा है, साइड पे लगता है। चलो गुड गुड। सो हम लोग आज इधर ही रुकते हैं, लास्ट टॉपिक लेते हैं और रुकते हैं। लास्ट टॉपिक ये है, यू कैन क्लोज योर कैमरा नो। लास्ट पॉइंट ये है कि स्पेशल फीचर्स ऑफ द जनरेटर यूज्ड। तो उसमें से 5 पॉइंट्स तो मैंने बता दिए आपको। इट्स ए लो स्पीड जनरेटर, अगर आप लिख रहे हो ध्यान दे रहे हो तो आप ध्यान दीजिए और लिख लीजिए। हाँ चंद्रशेखर बोलो, क्या हुआ? जस्ट अनम्यूट एंड ओके। तो जनरेटर का सबसे पहला स्पेशल फीचर है, यू कैन राइट इट डाउन, दैट इज इट्स अ लो स्पीड मशीन। सेकंड, इट इज सेलिएंट पोल, इट हैज सेलिएंट पोल टाइप स्ट्रक्चर, स्मूथ सिलेंड्रिकल रोटर नहीं रहता है। ओके, देन इट हैज अ लार्ज नंबर ऑफ पोल्स, इट हैज अ लार्ज डायमीटर एंड स्मॉल एक्सियल लेंथ। ओके, देन कैपेसिटी जो होता है दैट इज ऑल्सो वेरी लिमिटेड, ऐसा नहीं कि 100 मेगावाट का एक ही प्लांट लगाएंगे, ऐसा नहीं होता है। 100 मेगावाट का प्लांट जो है वो डिवाइड किया जाता है, क्योंकि इसका कैपेसिटी है जो वर्टिकल एक्सेस जनरेटर होता है, ये लैगिंग पावर फैक्टर में चलता है आपका जनरेटर। लो स्पीड मशीन है सो इट्स एयर कूल्ड। ओके, देन इट हैज अ वोल्टेज जनरेशन फ्रॉम 3.3 kV टू 11 kV एज पर द डिजाइन ऑफ दैट प्लांट एंड जनरेटर। सो we can see that we need to control the excitation in the hydropower station very precisely, because the excitation is required for speed, low speed, then load, different load capacity and the power factor. Tino ki wajah se excitation amount jo hai wo vary hota hai, and we can have the exciter voltage from 125 degrees to
250 volts. Okay, so I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा. And we have covered our third chapter today. I will be sharing some links with you in the Google Classroom so that you can understand its visuals. आप देख सकेंगे वहाँ पे and you will understand it more. Okay, so we'll stop here today and